7th February 1999, he has started Suryadatta Institute of Computer Technology, and my guru, my teacher in College of Engineering Pune, Honorable Sharad Chandraji Darade, is the Dean of Myers MIT. He has come for inauguration and also Varsha Uzgaonkarji was also there. He told me that time that you plan for a bigger things, and one more gentleman is there actually, is my cousin nephew, Atul Chordia. I went to his father, means my brother, to ask about my engineering qualification. I showed him my result and he immediately said, Atulji, you take him to Abhay Firodiyaji. And then I went to Abhay Firodiyaji, who was a chairman and managing director of Force Motors Limited then. And he told me, from next day you join. That was on 16th August 1983. From then till 2004, I was working for Force Motor. Till 99 on a full-time basis, 99 to 2004 on a part-time basis, I was handling both. And the most important person, the most person who has given me inspiration and motivation, again none other than a guru only, is Vitthal Sheth Maniyar. Because we were staying in Nanapet, and their family was a very learned family, and all our area was comprising of various trading community. Trading of sugars, grocery, etc. So, and very few people used to do engineering and medical during that time, at least in our area. But he used to always, you know, encourage me. I got inspiration, motivation from time to time, and thereby we could develop some medical instruments for which we have got the patent also. And Honorable Chief Justice of India, then he felicitated me. Since then, I got an idea that felicitation is how much important in your life. Encouragement, motivation is how much important in your life. Inspiration is how much important in your life. Because that transform, when the basic source and object meet with full intensity, the instinct transformation takes place. And therefore, at Suryadatta, we have decided education for all, irrespective of their caste, creed, financial and economical background, geographical background also. Even when we say take faculty members, staff members, it is a regular full-time permanent appointment at our end. Also, we have a policy, or you can say philosophy, of encouraging the students who are needy and deserving to learn while you earn. Not only for them, but also for the working professionals who wants to pursue their higher education from various industries. We encourage them, we help them, support them, we give them flexibility. Thereby they can complete their higher education. So like that. नमस्कार और सबसे पहले तो मैं संजय जी का आभारी हूँ, सुषमा बहन का आभारी हूँ कि मुझे ऐसा पुरस्कार दिया. इस मंच पर इतने महान महान अतिथि हैं, विनर्स हैं, कि जितनी उनकी तारीफ की जाए कम है. और जब मैं कहता हूँ तारीफ की जाए कम है, इसका मतलब आप समझ लें कि जो यहाँ बैठे मुस्कुरा रहे हैं और जो बैठे हैं, इसके पीछे इनकी कितनी शिद्दत है, कितनी मेहनत है, जिसकी वजह से आप तालियां इनके लिए बजाते हैं. तो मैं चाहता हूँ पहले और जोर से इनके लिए तालियां बजनी चाहिए. आदरणीय लोकेश मुनि जी, आदरणीय गोपाल दास जी, जितने भी अतिथि हैं जिनका मैं नाम जानता हूँ और पहचानता हूँ, अभी बातें हो रही थी उनसे, उन सबको मैं तो नमन करता हूँ. साथ साथ उन बच्चों को मैं बहुत आशीर्वाद देता हूँ जिन्होंने छोटी सी उम्र में अपना झंडा गाड़ा है कला का. और मेरे दोस्त यहाँ बैठे हैं, तौफीक भाई, उनके लिए जरा ताली बज दीजिए. मुझे लगता है कि ये अंदाज नहीं है आपको कि क्या इंसान बैठा है हमारे मंच पर. सभी को नमन करते हुए मैं किसी लेडी की चीख सुन रहा था कि अन्नू मलिक को बोलो शायरी बोले. अच्छा, मैं बताना चाहता हूँ, मेरी शायरी में शायर नहीं हूँ, मैं तुगबंदी करता हूँ माहौल को देखकर. और जो मुझे श्री कृष्णा जी ऊपर वाले दे देते हैं वो आ जाता है. अब जैसे कि सूर्य दत्ता है, कोई बोलेगा सूर्य दत्ता पर क्या बोलेंगे आप? तो मैं, मेरे दिल से एक बात निकल रही है जो मैं कहना चाहता हूँ कि जब मुझे लगा कि सुन लीजिए आपके लिए, जो आप हाथ हिला रही है, बोली शायरी बोलो. और गोपाल जी, ये अचानक ही निकल रही है लोकेश जी, कि जब मुझे लगा कि कला के क्षेत्र से कट जाएगा अन्नू मल्लिक का पत्ता,
जब मुझे लगा कि कला के क्षेत्र से कट जाएगा अन्नू मलिक का पत्ता, मुझे बुलावा आया फ्रॉम द वन एंड ओनली सूर्य दत्ता। जब मुझे लगा कि कला के क्षेत्र से कट जाएगा अन्नू मलिक तेरा पत्ता, मुझे बुलावा आया फ्रॉम द वन एंड ओनली सूर्य दत्ता, अब लगता है फिर से शुरू होगी अन्नू मलिक के संगीत की सत्ता। फिल्मों में जब मैं उल्टी सीधी हरकतें करता हूं तो गालियों की गूंज सुनाई देती है, लेकिन आज ये जो आपकी तालियों की गूंज है ये मेरे कानों में रस बोल रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। कोई भी साल हो, एक तारीख हमेशा मेरे दिल पे लिखी रहती है और वो है 7 फरवरी। जब भी नए साल की शुरुआत में मैं डायरी खरीदता हूं तो सबसे पहले 7 फरवरी को भरता हूं, और वो मेरी तारीख है मेरे छोटे भाई, मेरी प्यारी भाभी संजय चोराडिया और सुषमा चोराडिया के लिए। वो ना सिर्फ डायरी में लिखी होती है बल्कि दिलो दिमाग पर भी मैं उस तारीख को लिख देता हूं। बड़े प्यार से ये मुझे बुलाते हैं और उसी प्यार से मैं इस महफिल में शिरकत करने के लिए आ जाता हूं कि एनुअल फंक्शंस मैं खुद काउंट भूल गया हूं कि कितने सालों से मैं इसमें शिरकत कर रहा हूं। सूर्या जो है रोज उदय होता है और रोज अस्त होता है, लेकिन सूर्य दत्त का जो सूर्य है वो कभी अस्त नहीं हुआ है और ना कभी होगा। हर गुजरते दिन के साथ, हर गुजरते महीने के साथ, हर गुजरते साल के साथ इसकी रोशनी जो है वो बढ़ती जा रही है, और उसका कारण ये है कि जिस सिंसियरिटी के साथ, जिस डेडिकेशन के साथ यहाँ बच्चों के जहनों को तालीम की रोशनी से रोशन किया जा रहा है, वो अपने आप में एक मिसाल है।